मेरे बारे में शायद आपने सुना हो, मैं हूँ पेरेग्रीन फाल्कन, दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी। मेरी उड़ान की गति है लगभग 240 किलोमीटर प्रति घंटा, जिससे मैं अपना शिकार बहुत तेजी से पकड़ सकता हूँ। मेरी आंखें भी बहुत तेज होती हैं, जिससे मैं अपना शिकार दूर से भी देख सकता हूँ। मैं एक वास्तविक उड़ान का राजा हूँ, जिसे देखकर हर कोई हैरान हो जाता है।